तं फणिनमुत्फणमापतन्तम् आक्रामतीक्रमयुगेन निरस्तशङ्क स्त्वन्नामनागदमने हृदयस्य पुंसः। हे प्रभु, ऐसा भयंकर काला नाग जिसकी आंखें लाल मणि सी चमक रही हों, समूचा शरीर कोकिल के कंठ की भांति गहरा नीला काला डरावना हो, जो क्रोधोन्मत्त होकर ऊंचा फन किए फुंकारता आ रहा हो, परंतु आपका भक्त जिसके हृदय में नाम स्मरण रूपी नागदमनी जड़ी विद्यमान है, उस क्रुद्ध नाग को भी निशंक निर्भय होकर पुष्पमाला की भांति लांघ जाता है। अर्थात आपका भक्त सदा सर्प भय से मुक्त रहता है। वल्गत्तुरंग गज गर्जित भीमनाद माजौ बलं बलवतामपि भूपतीनाम् उद्यद्दिवाकरमयूखशिखापविद्धं त्वत्कीर्तनात्तमैवाशुभिदामुपैति। हे प्रभु, जिस रण क्षेत्र में युद्ध के लिए तैयार शत्रु पक्ष के घोड़े हिनहिना रहे हों, हाथी चिंगाड़ रहे हों, सैनिक दारुण कोलाहल कर रहे हों, ऐसे बलवान शत्रु राजा की सेना भी आपका नाम उच्चारण होते ही यों भाग खड़ी होती है जैसे सूर्योदय होने पर अंधकार भागता है। अर्थात आपका नाम लेने वाले भक्त शत्रु भय से मुक्त हो जाते हैं। कुन्ताग्रभिन्नगजशोणितवारिवाह वेगावतारतरणा तुरयोध भीमे युद्धे जयं विजितदुर्जय जेयपक्षः स्वत्पादपङ्कजवनाश्रयिणो लभन्ते। हे जिनेन्द्र देव, जिस युद्ध भूमि में भालों की नोक से छिन्न भिन्न हुए हाथियों के शरीर से रक्त की धाराएं बह रही हों और उस भीषण रक्त प्रवाह को पार करने में बड़े बड़े योद्धा भी असमर्थ हो गए हों, ऐसे भयानक युद्ध में आपके चरण कमल रूपी वन का आश्रय लेने वाले भक्तगण शत्रु पक्ष को जीतकर विजय ध्वजा फहराते हैं। अर्थात आपका भक्त सर्वत्र विजय श्री प्राप्त करता है। अम्भोनिधौक्षुभितभीषणनक्रचक्र पाठीनपीठभयतोल्बणवाडवाग्नौ रङ्गत्तरङ्गशिखरास्थितयानपात्राः त्रासं विहाय भवतः स्मरणात् व्रजन्ति। हे जिनेन्द्र देव, जिस महासमुद्र में मगरमच्छ आदि भयानक जलचर उछाले मार रहे हों, वड़वा नल की लपटें उठ रही हों, तूफानी हवाओं से ऊंची ऊंची लहरें उछल रही हों, ऐसे समुद्र में जिनका जहाज फंस गया हो, वे जब आपका स्मरण करते हैं तब सब विपदाओं से मुक्त हो सुखपूर्वक तट पर पहुंच जाते हैं। अर्थात आपका भक्त जल भय से मुक्त हो जाता है।